दोस्तों, क्या आप भी अपनी टेक के ऊपर बैठी धूल से परेशान होते हैं? तो आइए आज हम आपके लिए एक मल्टी फंक्शन क्लीनिंग ब्रश को लेकर आए हैं जो कि आपकी टेक के ऊपर बैठी धूल को साफ करने में मदद करेगा, जिसका नाम है लेपस्टर 5-in-1 मल्टी फंक्शन क्लीनिंग ब्रश। इसके एक कॉम्पैक्ट किट में लगभग 5 आवश्यक उपकरण होते हैं, जैसे कि नायलॉन ब्रिसल्स, फ्लॉकिंग स्पंज, हाई डेंसिटी ब्रश, मेटल पेन टिप और एक की कैप पुलर, जो कि आपकी टेक के लिए हर तरह की सफाई करने वाले काम को आसान बनाती है। इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि इससे साफ करने के बाद आपके टेक के ऊपर जरा से भी खरोंच नहीं पड़ती है और यह पोर्टेबल है। जब भी यह ब्रश गंदा हो जाए आप इसे पानी से धोकर साफ कर सकते हैं। ऐसे अमेजिंग गैजेट वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।